إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين معزز حاضرین ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن حکیم کی ایک آیت کریمہ کا ایک ٹکڑا میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اللہ یہ فرما رہا ہے کہ اے مسلمانوں اے مومنوں اے اللہ والوں فلا تخافوہم ان سے نہ ڈرو یہ جو کفار ہیں یہ جو مشرکین ہیں یہ جو نان مسلم ہیں فلا تخافوہم ان سے نہ ڈرو وخافونی میرے بندو مجھ سے ڈرو ان کنتم مؤمنین اگر تم ایمان والے ہو تمہارے دل کے اندر اگر ایمان ہے تو پھر مجھ سے ڈرو میرے علاوہ کسی سے نہ ڈرو اللہ تبارک و تعالی کا ہمارے اوپر کس قدر احسان ہے اس قدر اس کی رحمتیں برکتیں شفقتیں اور عنایتیں ہیں کہ اگر ہم اللہ سے نہ ڈریں تو ڈر لگتا ہے کہ کہیں وہ رحمتیں ہم سے چھین نہ لیں وہ برکتیں جو ہمارے اوپر نچھاور کرتا ہے وہ عنایتیں جو ہمیں عطا کرتا ہے کہیں اللہ ہم سے چھین نہ لے ہمیں اس سے محروم نہ کر دے آدمی صرف اپنے جسم کے اوپر غور کر لے تو اللہ کی قسم اللہ سے ڈرنے کے لیے اللہ سے خوف کھانے کے لیے آپ کا یہ بدن آپ کا یہ جسم کافی ہے جسم کا ایک ایک حصہ ایک ایک عضو اگر آدمی اسی پہ غور کر لے سوچ لے تو آپ کے دل میں اللہ کی محبت کا ایک طوفان اٹھ پڑے گا اور آپ کے دل میں اللہ کا خوف اور زیادہ بڑھ جائے گا ڈر جائیں گے آپ کہ کہیں اللہ ہماری ناکوں کی بصارت کو کہیں نہ چھین لے کہیں ان کانوں کی سماعتوں کو
ना छीन ले, कहीं हमारे हाथों को शल ना कर दे, कहीं हमारे पैरों को अपाहिक ना कर दे, कहीं हमारे दिल की धड़कन को कहीं बंद ना कर दे। इसी वजह से अल्लाह कह रहा है वखाफूनी, लोगों मुझसे डरो, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो, अगर तुम मोमिन हो। ये खौफ ईमानियात में से, आदमी जितना ज्यादा अल्लाह से डरेगा उतना ही ज्यादा उसके पास ईमान होगा, और जितना कम उसके पास अल्लाह का खौफ और डर होगा उतना ही कम वो ईमान वाला होगा। और सुनो मुसलमानों, जो अल्लाह से डरता है वो किसी से नहीं डरता है, और जो अल्लाह से नहीं डरता वो दुनिया के हर इंसान से, हर चीज से डरता है। सांप बिल्ली बिच्छू छोटे मोटे लोगों से भी डरने लगता है वो। इस वजह से जरूरत इस बात की है कि अल्लाह का खौफ पैदा किया जाए, इसलिए कि ईमान का एक जुज है, ईमान का एक हिस्सा है अल्लाह का खौफ। और ये खौफ एक तबई होता है, खौफ एक तबई कि अगर इसके असबाब पाए जाए तो ये जायज है, लेकिन अगर इसके असबाब न पाए जाए तो ये शिर्क है, हराम है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने गलती से एक आदमी को कत्ल कर दिया, थप्पड़ मारा, जान से मारने का इरादा नहीं था, थप्पड़ मारा मर गया वो। फिरौनी हुकूमत मशवरा करने बैठ गई, बात खुल गई कि हजरत मूसा ने इसको कत्ल किया है। पूरी हुकूमत मशवरा करने बैठ गई, अब करना क्या है। बिलाखिर मशवरे में तय पाया कि हजरत मूसा को कत्ल कर दिया जाए। जानते कौन है? अंबिया बनी इसराइल का सबसे मुअज्जज नबी, और कत्ल की प्लानिंग हो रही है। एक आदमी जो शहर के बिल्कुल किनारे पर था, वो दौड़ता हुआ आया, कहा मूसा इन्नल मलाया तमिरून बिकर यक्तुलूक, हुकूमत के कारिंदे, हुकूमत के लोग तुम्हारी कत्ल का मशवरा कर रहे हैं, फखरुज, भाग जाओ यहां से, निकल जाओ यहां से। अल्लाह देख रहे हैं, एक आदमी, समाज कितना भी बिगड़ जाए मगर उसमें खैरखाह लोग मौजूद होते हैं, और पूरी कौम, पूरा समाज, पूरी हुकूमत अगर किसी आदमी को कत्ल करना चाहे, किसी आदमी को बर्बाद करना चाहे, जब तक अल्लाह की इजाजत ना हो, अल्लाह का हुक्म ना हो, कोई बर्बाद नहीं कर सकता, कोई कत्ल नहीं कर सकता है। पूरी हुकूमत कत्ल के दर पे है, कत्ल करना चाह रही है हजरत मूसा को, लेकिन कत्ल कर सके नहीं, कत्ल कर सके। ऐ मूसा फखरुज, निकल जाओ यहां से। फखरज मिनहा खाइफन, देख रहे खाइफन, मूसा निकले डरते हुए। ये डर खौफ तबई है, इसका सबब मौजूद है। सबब क्या है? कत्ल, कत्ल कर दी, उनसे कत्ल हो गया था, तो कत्ल की वजह से ये सबब है, ये खौफ तबई जायज है। कोहे तूर पर मूसा अलैहिस्सलाम गए, अल्लाह ने कहा मूसा अल्की आसाक, अपनी आसा को, लाठी को डालो जमीन के ऊपर। उन्होंने जैसे ही लाठी को जमीन के ऊपर डाला, एक बहुत बड़ा सांप बन करके खड़ा हो गया। मूसा अलैहिस्सलाम मारे डर करके भागे और मुड़ करके देखा भी नहीं। अल्लाह तबारक व तआला को तसल्ली देनी पड़ी, क्या है मूसा, ला तखफ, डरो नहीं, इन्नी ला यखाफु लदय्यल मुरसलून, मेरे पास मुरसलीन डरते कहां हैं? रब तुमसे बात कर रहा है, रब्बे ताला तुमसे हम कलाम है, गुफ्तगु कर रहा है, और तुम हो किस सांप से डर रहे हो? तुम हो किस सांप से डर रहे? मूसा सांप से डर रहे। ये खौफ तबई है, ये जायज है। इन्नी ला यखाफु लदय्यल मुरसलून, मेरे पास मुरसलीन डरते नहीं है। लेकिन एक खौफ है, खौफ मिन अल्लाह, अल्लाह का खौफ। ये खौफ और किस खौफ में फर्क है? अल खौफ मिन अल्लाह, अल्लाह से डर, अल्लाह का खौफ, मुक्तरिन बिल महब्बत व तअदीब, ऐसा डर हो, ऐसा खौफ हो कि उसके अंदर अल्लाह की महब्बत भी हो, अल्लाह का खौफ भी हो,
अल्लाह की ताजीम भी हो। जैसे बेटा बाप से डरता है, वलिल्लाहिल मसलुल आला, अल्लाह के लिए कोई मिसाल नहीं, अल्लाह मिसालों से पाक है, लेकिन बात को करीब करने के लिए, तकरीबिल फहम के लिए ये मिसाल दी जाती है। जैसे बेटा बाप से डरता है तो बाप की मोहब्बत, बाप से मोहब्बत भी करता है, बाप की ताज़ीम भी उसके दिल में मौजूद होती है, ऐसे ही अल्लाह का खौफ दिल में होना चाहिए, उसकी मोहब्बत भी दिल में हो और उसकी आज़मत भी, उसकी ताज़ीम भी दिल के अंदर हो। सवाल यह है कि ठीक है, हम अल्लाह से डरें, अल्लाह का खौफ अपने दिलों के अंदर पैदा करें, इसका फायदा क्या होगा? अल्लाह फायदा बता रहा है, दुनियावी फायदा और उखरवी फायदा दोनों बता रहा अल्लाह कि ऐ मुसलमानों, अगर तुम अपने दिलों के अंदर अल्लाह का खौफ पैदा कर लोगे, وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ ذَلِكَ لِمَنْ خَافَ مَقَامِي وَخَافَ وَعِيدِ, کہ اے مسلمانوں ہم تمہیں زمین میں قرار دیں گے, ہم تمہیں زمین میں بسا دیں گے, ہم تمہیں زمین میں متمکن کر دیں گے, دنیا کی کوئی طاقت تمہیں تمہاری زمین سے, تمہارے ملک سے کوئی بے دخل نہیں کر سکتا ہے. وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ مِنْ بَعْدِهِمْ, زمین میں قرار دیں گے, कोई बुलडोजर वगैरह नहीं चलेगा तुम्हारे मकानों के ऊपर, तुम्हारे घरों के ऊपर, लेकिन दो शर्तों के साथ, ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد, जो मेरे सामने खड़े होने से डर गया, यह डर, यह डर है जो अल्लाह के सामने खड़े होने से डर गया, रोंगटे खड़े कर देने वाला दिन, कयामत का दिन, 50,000 साल का दिन, कि इंसान अपनी जिंदगी के तमाम आमाल लेकर के अल्लाह के सामने खड़ा होगा, जिंदगी के तमाम करतूत को लेकर के अल्लाह के सामने खड़ा होगा, अल्लाह होगा बंदा होगा, अल्लाह का सवाल होगा बंदे का जवाब होगा, वहां कोई तर्जमान, कोई ट्रांसलेटर, कोई एडिटर, कोई वकील नहीं होगा, दाएं देखेगा, बाएं देखेगा, आगे देखेगा, पीछे देखेगा, कोई नजर नहीं आएगा, कोई सपोर्टर, कोई बाबा काम आने वाला नहीं है, अल्लाह के सामने खड़े होने से डर गया कि मुझे मेरी जिंदगी का हिसाब देना है, अल्लाह सवाल करेगा, अल्लाह को जवाब देना पड़ेगा मुझे, यह डर है। जिस शख्स के दिल के अंदर यह डर पैदा हो जाए, यह खौफ पैदा हो जाए, वह खाफ वईद, और जो मेरी वईदों से डर गया, वईदों से डर गया क्या मतलब, जो अल्लाह की धमकियों से डर गया, उसे अल्लाह दुनिया के अंदर, जमीन के अंदर करार देगा। वईद का मतलब, अगर ये गुनाह करोगे तो उसकी ये सजा, अगर ये गुनाह करोगे तो उसकी ये सजा, ये वईद है। झूठ बोलोगे तो जबड़े चीरे जाएंगे, चोरी करोगे तो हाथ काटे जाएंगे, गीबत करोगे, चुगली करोगे तो मुर्दार भाई का गोश्त खाओगे, कब्र में अजाब दिए जाओगे, ये वईद है, अल्लाह की तरफ से धमकी है, अजाब है। तो वखाफ वईद, जो मेरी इन धमकियों से, मेरी इन वईदों से डर गया, अल्लाह कह रहा है وَلَنُسْكِنَنَّكُمُ الْأَرْضَ, हम तुम्हें जमीन में करार देंगे, जो मेरे सामने कयामत के दिन खड़े होने से डर गया और जो मेरी वईदों से डर गया, ये वईद है, और दुनिया की कोई ताकत तुम्हें हिला नहीं सकती। लेकिन अगर यही डर तुम्हारे दिल से निकल गया तो फिर तुम्हें कोई भी कहीं से भी हटा सकता है, कोई भी कहीं भी तुम्हारे मकान के ऊपर बिल्डोजर चला सकता है, तुम्हें तहोबाला कर सकता है, तुम्हारी इज्जत और नामूस को उछाल सकता है, अगर ये खौफ दिल से निकल गया तो। ये दुनियावी फायदा है। जहां तक उखरवी फायदा है तो अल्लाह ये फरमा रहा है, सबसे बड़ा मसाला और सबसे दुश्वार कुन मरहला अगर कोई है तो मैदान हश्र का है, कयामत के दिन का मैदान, नफ्सी नफ्सी का आलम। आज सूरज इतनी बुलंदी के ऊपर है तो गर्मी का यह हिसाब कि पंखे चालू करने पड़ रहे हैं, जब सूरज बिल्कुल करीब आ जाएगा, एक नीचे के ऊपर आ जाएगा, ऐसे में अगर आदमी को एक साया मिल जाए, और अगर किसी आदमी को साया मिल गया तो फिर समझो कि उसको जन्नत का टिकट, जन्नत का परवाना मिल गया। रसूलुल्लाह फरमा रहे हैं, सबअतुन युदिल्लुहुमुल्लाहु फी दिल्लि
यौम ला ظل الا ظل, सात किस्म के लोग, सिर्फ सात लोग नहीं, सात किस्म के लोग जिनके अंदर ये सिफात पाई जाएंगी, अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उन्हें अपने अर्श का साया नसीब करेगा। इमाम आदिल, पहला वो इमाम, पहला वो हुक्मरान जो आदल करता हो। एक एक लफ्ज हदीस का तशरीह के काबिल है, लेकिन वक्त नहीं है कि तशरीह करें। वशाबुन नशा फी इबादतिल्लाह, दूसरे वो आदमी, वो नौजवान जिसने अपनी जवानी को अल्लाह की इबादत में गुजारा है। वरजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मसाजिद, और तीसरे वो आदमी जिसका दिल मस्जिद से लगा हुआ हो, मस्जिद से मुअल्लक़ हो, मस्जिद से अटका हुआ है। नमाज खत्म हुई, घर गया, उसके ख्याल में है कि अजान होने वाली है, नमाज के लिए मस्जिद जाना है, ये नहीं कि अपने कारोबार में मस्त हो गया और अच्छा अजान भी हुई है अभी चले जाएंगे, और उसके बाद देखते ही देखते जमात भी खत्म और फिर चलो घर में पढ़ लेते हैं। वरजुलुन क़ल्बुहु मुअल्लक़ुन बिल मसाजिद, ऐसा आदमी जिसका दिल मस्जिद से अटका हुआ लगा हुआ है। वरजुलान तहाब्बा फिल्लाह, और दो वो लोग जो अल्लाह के लिए दोस्ती करते हैं और अल्लाह के लिए दुश्मनी करते हैं। मुसलमानों, कहाँ है अल्लाह के लिए दोस्ती आपकी, कहाँ है दुश्मनी अल्लाह के लिए? अल्लाह के लिए दुश्मनी है कतई नहीं है। आदमी सिर्फ अपने मफाद के लिए, अपने फायदे के लिए, अपना फायदा है तो फलाने से दोस्ती है, अपना नुकसान तो फलाने से दुश्मनी। यह है मुसलमानों का अलमिया। अल्लाह नाराज हो जाए तो हो जाए, रसूलुल्लाह की सुन्नत पामाल हो जाए तो हो जाए, मगर अपना फायदा, अपना नुकसान नहीं होना चाहिए, अपना फायदा ही फायदा होना चाहिए। वरजुलान तहाब्बा फिल्लाह, वो आदमी जो अल्लाह के लिए किसी दूसरे आदमी से मोहब्बत करता है और अल्लाह के लिए दुश्मनी करता है। वरजुलुन तसद्दक बिसदकतिन, और चौथे पांचवें वो आदमी जिसने अल्लाह के लिए सदका किया, अल्लाह के रास्ते में खर्च किया, फाख्फाह और उसको छुपाए रखा, यहां तक कि उसके दाहिने हाथ ने क्या खर्च किया उसके बाएं हाथ को खबर तक नहीं। अल्लाह कहेगा ऐलान कर दो ऐसे आदमी को, फरिश्तों उनको पकड़ पकड़ करके लेकर के आओ, आज क़यामत के दिन मेरे अर्श के नीचे मैं उनको जगह दूंगा। ऐसा आदमी जो सदका करेगा। लोगों, अभी वक्त है, अल्लाह ने आपकी जिंदगी के लम्हात में फुर्सत दिया है, जहां कहीं भी मस्जिदें बने, जहां कहीं भी इदारे इस्लामिक चले, अल्लाह के रास्ते में जहां कहीं भी कमजोर गरीब नादार किस्म के लोग नजर आए, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो, मस्जिदों में दो। और यही नहीं, एक सदके की बहुत सारी फजीलतें हैं, बहुत सारी बातें हैं। एक अहम बात जो सबसे है, जब आदमी मलकुल मौत को देख लेगा, मौत का फरिश्ता रहा रूह निकालने के लिए, उस वक्त आदमी की सिर्फ एक ही तमन्ना थी, एक ही ख्वाहिश रहेगी, लौला अखरतनी इला अजलिन करीब फअसद्दक वअकुन मिनस सालिहीन। तमन्ना करेगा, मगर उसकी ये तमन्ना पूरी नहीं होगी, वो सिर्फ तमन्ना ही रह जाएगी। कहेगा मलकुल मौत मुझे थोड़ी सी मोहलत दे दे, इला अजलिन करीब, थोड़ी सी, चंद मिनट, चंद सेकंड की मोहलत दे दे, फअसद्दका, मैं सदका कर दूं अपने माल का, नमाज के लिए, रोजे का नहीं, हज का नहीं, उम्रे का नहीं, जकात का नहीं, किसी की चीज का नहीं, मैं अल्लाह की राह में सदका कर दूं। मौत से पहले, रूह निकलने से पहले आदमी की आखिरी ख्वाहिश इसी सत्य की हो। लिहाजा अल्लाह ने आपकी जिंदगी के लम्हात में फुर्सत दिया है, उसात दी है, तो खूब अल्लाह के घर इस बात के ज्यादा अहम है कि अल्लाह के घरों में दिया जाए। वरजुलुन दअतुहु इमरातुन ज़ातु मनसबिन व जमाल फ़क़ाल इन्नी अख़ाफ़ अल्लाह, बहुत अहम चीज है। एक ऐसा आदमी जिसको कोई दोशीज़ा, कोई हुस्नो जमाल वाली औरत, कोई परी, कोई खूबसूरत औरत दावत गुनाह देती हो, आ जाओ जिंदगी के लुत्फ ले लो, पैसे भी ले लो, दौलत भी ले लो, ज़ातु मनसबिन व जमाल,
मनसब वाली, पोस्ट वाली, मर्तबे वाली औरत और जमाल वाली खूबसूरत औरत दावत गुनाह देती हो, ये आदमी क्या बोलता है, इन्नी अखाफुल्लाह, मुझे जिंदगी का लुत्फ नहीं चाहिए, मुझे लज्जत नहीं चाहिए, मुझे माल और दौलत नहीं चाहिए, मेरे दिल के अंदर अल्लाह का खौफ है, मैं डरता हूं अल्लाह से। अल्लाह कहेगा फरिश्तों ऐलान कर दो ऐसे शख्स को भी पकड़ पकड़ करके लेकर के आओ, आज मैं उसे अपने अर्श का साया अदा करूंगा। ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, और साथ में वो किस्म का आदमी जब वो तन्हा हुआ, खालियन तन्हाई में हुआ। नौजवानों, बुजुर्गों, मां और बहनों, कहां है हमारी तन्हाई आज? आज शैतान लईन ने हमारे घरों से हमारी तन्हाइयां छीन ली है। घरों के अंदर टेलीविजनों के बड़े बड़े शैतानी डब्बे रखे हुए हैं, डाल डाल करके न्यूज और अखबारों के बहाने उन्हीं डब्बों के ऊपर मौज मस्ती कर रहे, मगन है। कहां है तन्हाइयां हमारी? हमारे असलाफ रातों को उठ करके वजू बनाते, नमाज पढ़ते, तिलावत करते, अल्लाह से दुआ करते, इस्तगफार करते और अल्लाह से दस्ते सवाल दराज करते, जो भी कुछ मांगना होता, जो भी कुछ परेशानियां होती, अरे अल्लाह मुझे ये परेशानी मुझे दे। आज इंटरनेट और मोबाइल के जरिए इनको बहाने बना करके नौजवान खुद बिगड़ रहा है, पूरे घर को बिगाड़ रहा है। बच्चा सोने के लिए तैयार नहीं है, जब तक बच्चे के हाथ में मोबाइल न दी जाए, बच्चे के हाथ में रिमोट कंट्रोल न दिया जाए, बच्चा सोने के लिए तैयार नहीं है। यह अलमिया है मुसलमानों आज समाज का। ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, ऐसा आदमी जब तन्हाई में हुआ, रात की तन्हाई में, दिन की तन्हाई में, कारोबार की तन्हाई में, सफर की तन्हाई में, अल्लाह को याद किया, ذكر الله خاليا, अल्लाह को याद किया और ففاضت عيناه, उसकी आंखें बह पड़ी। अल्लाह को याद करने का क्या मतलब? शारही ने हदीस में लिखा है, अल्लाह से डर करके उसने अपनी किताबे जिंदगी के आमाल को देखा, किताबे जिंदगी के औराक को पलटा, देख रहा है पूरा का पूरी किताब स्याह है, पूरा का पूरा सफा काला नजर आ रहा है। एक सफा उलट रहा है तो देख रहा है झूठ लिखा हुआ है, दूसरा सफा उलट रहा है गीबत और चुगली लिखी हुई है, तीसरा सफा उलट रहा है तो जुल्म लिखा हुआ है, चौथा सफा उलट रहा है तो आप फितना और फसाद लिखा हुआ है। सारी पूरी किताबें जिंदगी के औराक को पलट पलट करके देख रहा है, सब गुनाहों से भरे उपड़े फफाद तैना, अपने उन गुनाहों को सोच करके, अल्लाह के पकड़ को सोच करके उसके खौफ से रो रहा है, फफाद तैना, उसकी आंखों से आंसू बह निकले। अल्लाह कह रहा है कि अगर मेरा कोई बंदा तन्हाई में हुआ और अपने गुनाहों से डर करके मेरे खौफ से अगर वो रो पड़ा तो सुनो, ऐ फरिश्तों ऐलान कर दो मैदान महशर में कि ऐसे लोग जो तन्हाई में मुझको याद किया है उनको पकड़ पकड़ करके लेकर के आओ मेरे अर्श के नीचे, मैं आज उनको प्रसाया अदा करूंगा। और जानते हैं अल्लाह तबारक व तआला को दो चीजें बहुत पसंद है, इंतहाई महबूब है दो चीजें अल्लाह तबारक व तआला को। एक तो अल्लाह तबारक व तआला को अपनी तारीफ बहुत पसंद है, बहुत तारीफ पसंद करता है अपनी, कहता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, खुद अपनी तारीफ करता है, कहता है नबी तुम मेरी तारीफ करो, फसब्बिह बिहम्द रब्बिक, मेरी तस्बीह बयान करो, नबी से तारीफ करवाता है। तो अल्लाह तबारक व तआला को अपनी तारीफ बहुत पसंद है। दूसरे, इन आंखों से निकलने वाले, इंसानों की आंखों से निकलने वाले आंसू बहुत पसंद हैं। अगर आपके कारोबार नहीं चल रहे, आपका धंधा मंदा चल रहा है, आपके तिजारत में बरकत नहीं हो रही है, आपको मुसीबत है, बीमारी है, औलाद नहीं है, कुछ भी कोई भी परेशानी है, आंसू बहा करके देखो, तन्हाई में होकर के अल्लाह से रो करके देखो, इन आंसुओं की बड़ी कदर करता है वो। सब कुछ गवारा कर लेगा मगर बंदों के आंसुओं को गवारा नहीं कर सकता वो।
हमारा अल्लाह ऐसा है, उसने पैदा किया है हमको, हमारे आंसू कैसे देख सकता है, हमारी आंसुओं की बड़ी कदर करता है वो। वरजुलुन ذكر الله خاليا ففاضت عيناه, लेकिन जब ये दिल सख्त हो जाते हैं तो फिर आंसू नहीं निकलता है। दिल जब सख्त हो जाते हैं, पत्थर हो जाते हैं, तो फिर आंसू बहुत दूर की चीज है। जब इस दिल के अंदर अल्लाह का खौफ, अल्लाह की अजमत, अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की खशियत पैदा होती है तो दिल नर्म होते हैं, तब आंखों से आंसू बहते हैं। मगर जब इसके उल्टा होता है, ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة او اشد قسوة, पत्थर हो जाते हैं दिल, बल्कि पत्थर से भी ज्यादा सख्त। ये दिल गोश्त का एक नर्म लोथड़ा है, मगर ये जब सख्ती पर आता है ये दिल, तो पत्थर से भी ज्यादा। अल्लाह कह रहा है ये दिल जब सख्ती के ऊपर आता है तो पत्थर से भी ज्यादा सख्त हो जाता है। فهي كالحجارة او اشد قسوة, पत्थर से भी ज्यादा सख्त। अरे पत्थरों से चश्मे उबल पड़ते हैं, पत्थरों का दिल दहल जाता है, पत्थर भी शक हो जाते हैं, पत्थरों से भी चश्मे फूट पड़ते हैं। मगर मुसलमानों, तुम्हारे दिल को क्या हुआ? तुम्हारे दिल क्यों इतने नर्म नहीं है, क्यों इतने सख्त हो चुके हैं कि तुम्हारी आंखों से आंसू नहीं निकल रहे? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, عَيْنَانِ لَا تَمَسُّهُمَا النَّارُ, दो आंखें ऐसी हैं जिन्हें जहन्नम की आग छू भी नहीं सकती। दो आंखें, एक عَيْنٌ بَكَتْ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ, एक आंख वो है जो अल्लाह के खौफ से, अल्लाह के डर की वजह से उसके आंखों से आंसू बह निकले। لَنْ تَمَسُّهُمَا النَّارُ, आग उसे छू भी नहीं सकती है। मगर ये कब होगा? जब दिल नर्म होगा, और जब दिल सख्त हो जाए बंदों के, तो फिर जुल्म, तकब्बुर, इनाद, दुश्मनियां, नफरत, फितना, फसाद, और यही नहीं बल्कि रब को रब तस्लीम नहीं करता वो आदमी, जब दिल सख्त हो जाते। यहूदियों ने यही किया था, यहूदियों के अंदर यही चीज मौजूद थी, उन्होंने कभी रब को रब नहीं माना। यहूदी कौम इस दुनिया पर सबसे बदतरीन कौम है, सबसे बदतरीन मखलूक है। अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर अपनी नवाज़िशात की, अपने इनाम की, अपने इकराम की बारिश बरसाई, मगर इसके बावजूद उन्होंने कभी रब को रब नहीं समझा। मूसा से कह रहे हैं, मूसा उदउ लना रब्बक, अपने रब से दुआ करो। देख रहे हैं, ऐसा कौन बोल सकता है? ऐसा कह सकते थे, ऐ मूसा हमारे रब से दुआ करो, लेकिन कह रहे हैं, ऐ मूसा उदउ लना रब्बक, अपने रब से दुआ करो। ऐ मूसा इذهب انت وربك فقاتلا انها هنا قريب, मूसा तुम और तुम्हारा रब जाओ लड़ो, हम इधर बैठे हुए हैं। कौन कह सकता है? जिसके दिल सख्त हो जाए। इसी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, ऐ मुसलमानों दिन में कम से कम 17 बार ये दुआ पढ़ो, غير المغضوب عليهم, ऐ अल्लाह हमें यहूदियों का रास्ता नहीं चाहिए, इन मक्सूबे अलैहिम के रास्ते से हमें बचाए रखना। इनके दिल सख्त हो गए, इन्होंने रब को रब नहीं माना, रब को रब तस्लीम नहीं किया है। लिहाजा अल्लाह का खौफ खाओ, अल्लाह से डरो। वखाफूनी इन कुंतुम मुमिनीन, मेरा खौफ खाओ, मुझसे डरो, अल्लाह कह रहा है। मुफस्सिर बोलता है, अल इंसान इंदमा यखाफ मिन शय यफिर मिन वलाकिन तखाफ अल्लाह वअंत तफिर इलैह। बड़ी अजीब गरीब बात है, अल्लाह एक जगह फरमा रहा है कि मेरे बंदो मुझसे डरो, सूरह ज़ारियात में कह रहा है मेरी तरफ भागो। सवाल यह है कि आदमी जिस चीज से डरता है उसकी तरफ नहीं भागता, उससे भागता है। सवाल है, आप सांप से डरते हो सांप के करीब जाते हो, शेर से डरते हो शेर के करीब जाते हो? अल्लाह ये कह रहा है सूरह आल इमरान के अंदर, वखाफूनी मेरे बंदो मुझसे डरो, और सूरह ज़ारियात में कह रहा है फफिर्रु इलल्लाह, मेरी तरफ भागो। अरे जो जिससे डरता है उससे भागता है, उसकी तरफ उसके पास नहीं भाग करके जाता है। तो क्या मतलब है? ये अजीबो गरीब किस्म का खौफ है। मुफस्सिर बोलता है कि अल्लाह ये कहना चाहता है, अल्लाह ये बताना चाहता है
कि मेरे बंदे मैं तुझसे कितना प्यार करता हूं, मैं तुझसे कितनी मोहब्बत करता हूं। हल्लकुम मिम्मल जैन से वल्लाह, मेरे अलावा तेरा है कौन? अल्लाह ये कहना चाह रहे हैं, मेरे अलावा तेरा है कौन? तू भाग के जाएगा भी तो किधर जाएगा, कहां जाएगा? मैं ही तो तेरा सब कुछ हूं। तेरे जितने भी गुनाह हैं, अपने गुनाहों को लेकर के कहीं दूसरे दर पर जाएगा, वहां से भी धुतकार मिलेगी। लेकिन तू अगर मेरे पास आएगा तो मैं गफार हूं, मैं रहमान हूं, मैं रहीम हूं, मैं तेरे गुनाह कितने भी हो जाए मेरी रहमत से बड़े नहीं हो सकते, मेरी रहमत से तेरे गुनाह बड़े नहीं हो सकते। मायूसी कुफ्र है, नाउम्मीदी कुफ्र है। यारा तू भाग के जाएगा, हल लकुम मिन मलजई सिवल्लाह, मेरे अलावा तेरा है कौन? माँ बच्चा जब कोई गलती कर देता है, बच्चे से कोई गलती हो जाती है तो माँ बच्चे की मुंडी पकड़ के खूब पीटती है। और बच्चा क्या करता है? डर के भागता है। जितना वो मारती है बच्चा अपनी मुंडी अपने सर को माँ की आगोश में उतना ही लिए चला जाता है, उतना ही लिपट जाता है। अल्लाह माँ के पास एक रहमत है, अल्लाह जो अपने पास 99 रहमत रखा हुआ है, 99 दर्जा रखा हुआ है रहमत। तो फिर तुम्हारे गुनाह कितने भी ज्यादा हो जाए क्यों ना हो जाए, पलटो अल्लाह की तरफ, भागो अल्लाह की तरफ। हल्लकुम मिम्मलजई सिवल्लाह, ये माना है, हादा हुवल मानल अजीब फी फफिरू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ भागो, अल्लाह की तरफ दौड़ो। दुनिया में कहीं और भाग करके तुम्हें अमन नहीं मिल सकता, तुम्हें करार नहीं मिल सकता, तुम्हें सुकून नहीं मिल सकता। एक रिवायत और देख लें, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दखल अला शाब, एक नौजवान के पास दाखिल हुई, वह हुआ फिल मौत, वो मौत की दहलीज पर खड़ा था, नौजवान मरने के करीब था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया गया कि एक आदमी, एक नौजवान है, वो मरने वाला है, जांकनी के आलम में है। रसूलुल्लाह उसके पास आए, कहा कई फतेह जीतू, ये बताओ तुम्हें कैसा लग रहा है, तुम अपने आप को कैसा पाते हो? रिपोर्टर लोग कैसा पूछते हैं सवाल, कहीं जलजला आया हुआ है, कहीं तूफान आया हुआ है, कहीं घर गिर गया है, क्या सवाल करते हैं, तुम्हें कैसा लग रहा है? रसूलुल्लाह कह रहे हैं कई फतेह जीतू, कहे नौजवान बताओ तुम्हें अब कैसा एहसास हो रहा है, मज़ूल मौत में हो, बहुत जल्द अल्लाह से मुलाकात करने वाले हो, तुम्हें कैसा लग रहा है, अपने आप को कैसा पाते हो? नौजवान ने कहा अल्लाह के रसूल, قال والله يا رسول الله, अल्लाह की कसम है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन्नी अरजु अल्लाह व इन्नी अखाफु ज़ुनूबी, मैं अल्लाह से डरता हूं, इन्नी अरजु अल्लाह, मुझे अल्लाह से उम्मीद है कि वो मुझे मेरे गुनाहों को बख्श देगा, मुझे माफ कर देगा, मुझे जन्नत में दाखिल कर देगा। लेकिन ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, व इन्नी अखाफु ज़ुनूबी, मैं अपने गुनाहों से डरता हूं, बहुत गुनाह किया मैंने, डरता हूं कहीं अल्लाह मेरी पकड़ न कर ले, कहीं मुझे मेरी गिरफ्त ना कर ले। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आखिरी बात फरमाई, फरमाया ला यस्तमियान फी कल्ब अब्द फी मिथ्ल हाज़ा अल-मौत इल्ला अताहु अल्लाह मा यरजु व अमनहु मिम्मा यखाफ। तिर्मिजी की रिवायत, आपने फरमाया जिस मकाम पर तू खड़ा है, ऐसे मकाम पर जिस भी आदमी, जिस भी बंदे के दिल के अंदर दो चीजें इकट्ठा हो जाएं, दो चीजें, यही एक तो अल्लाह की उम्मीद, अल्लाह से उम्मीद, और दूसरे अपने गुनाहों का खौफ और डर, तो अल्लाह क्या करता है, ऐसे आदमी को, ऐसे नौजवान को, ऐसे इंसान को अल्लाह तबारक व तआला जिस चीज की वो उम्मीद करता है वो चीज उसे अता कर देता है, और जिस चीज से वो डरता है अल्लाह उसके उसकी हिफाजत कर लेता है। वो अमनहु मिम्मा यखाफ, तो ज़रूरत इस बात की है कि अल्लाह तबारक व तआला का खौफ अपने दिल के अंदर पैदा किया जाए, अल्लाह की महब्बत अपने दिल के अंदर पैदा की जाए, अल्लाह की खशियत अपने दिल के अंदर पैदा की जाए। दुआ है कि अल्लाह हम तमाम लोगों के दिलों के अंदर अपना खौफ पैदा फरमा दे, अपनी महब्बत, अपनी अज़मत पैदा फरमा दे। अल्लाह हमारी आँखों के अंदर जो बहने वाले आंसू पैदा फरमा, जो रोएँ, जो अश्क बहाएँ, और ऐ अल्लाह तो हमें यहूदियों के रास्ते पे नहीं चलाना, हमारे दिल को नर्म कर दे, सख्ती से बचा। ऐ अल्लाह जब तक तू जिंदा रख इस्लाम पर जिंदा रख, और जब खात्मा हो तो ईमान पर हो। अकुल लकुम मा तस्मऊन वअस्तगफिरुल्लाह लि वलकुम लिसाइरिल मुस्लिमीन वअस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम।